हे हेलो गाइस, तो वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो आज हम जा रहे हैं अपनी गाड़ी का काम करवाने फिर से। तो इसमें ऐसा है कि इसके जो आगे वाले टायर हैं उनकी ग्रिप ख़त्म हो चुकी है। तो आगे वाले टायरों में हम अब नए टायर डलवाने जा रहे हैं। आप देख सकते हो इनकी हालत कुछ कैसी सी है, बिल्कुल प्लेन हो चुका है। और अंदर वाली साइड से तो देख सकते हो आप, इनकी तारें वगैरह भी निकल चुकी है। तो कुछ ऐसा सा सीन है इसका। और इसको चलाना बहुत डेंजरस वाला काम हो चुका है इस टाइम पे, क्योंकि इसमें जब स्पीड में ब्रेक लगाते हैं तो ब्रेक नहीं पकड़ती है, बिल्कुल भी नहीं, आगे की तरफ चली जाती है ऐसे ही। और इसकी कुछ ऐसी सी हालत है। अभी इसकी वॉशिंग भी करनी है, लेकिन वो हम खुद ही कर लेंगे, इतना सा काम तो हम खुद ही कर लेते हैं। तो अभी हम जा रहे हैं, तो आप बने रहो हमारे साथ, वीडियो में आपको बताएंगे। बाकी हमारा एक दोस्त भी आ रहा है, वो उसको भी अभी आधे रास्ते से उठाना है हमने। फिर चलते हैं, आपको बताएंगे कैसा सा प्रोसेस रहता है। और इसकी अलाइनमेंट भी करवाएंगे, क्योंकि इसका जो स्टीयरिंग है वो एक तरफ को खींच रहा है, जिससे चलाने में थोड़ी सी दिक्कत आ रही है। तो बने रहो हमारे साथ, वीडियो में आपको बताएंगे। आज तो बंदा पहुंच चुका है हमारा, अभी हम जाएंगे साथ में और डलवाते हैं इसमें टायर। तो अभी ये जा रहा है, स्कूटी यहीं पे खड़ी कर देंगे और गाड़ी में चलेंगे अभी हम। तो बने रहो हमारे साथ वीडियो में। लॉक आ गया गाइस बंदा। यो गाइस, चलो चलते हैं फिर। गाइस तो भी हम चल पड़े हैं अपने सफर पर। तो आपको बताएंगे रास्ते में। अभी हम जा रहे हैं और आप देख ही सकते हो स्टीयरिंग की कंडीशन है, ये एक तरफ को ऐसे खींच रहा है। थोड़ी थोड़ी देर बाद इसकी अलाइनमेंट आउट हो चुकी है। ये लेफ्ट साइड को जा रही है गाड़ी खुद ही, आप देख सकते हो। मैं दस्ते भाई धंधा किती हुआ। गाइस, अभी हम एक्सपेरिमेंट करके दिखाते हैं। अभी हम नाले में हैं। अभी आपको विश्वास हुआ होगा। गाइस यहाँ पे बंदे गाड़ियां धो रहे हैं। हम भी कल परसों तक हमारी गाड़ी यहाँ पे साफ करेंगे शायद। हो सके तो हम दूसरी पाइप का इस्तेमाल करेंगे और प्रॉपर इसको प्रेशर से वॉश करेंगे, क्योंकि इसमें बहुत गंदगी जमी पड़ी है अंदर की तरफ नीचे से, और बाहर से तो बुरा ही हाल है इसका। तो अभी हम फिलहाल टायर का काम करवाने जा रहे हैं, तो वहीं पे मिलते हैं आपसे। गाइस, ये देखिए पहाड़ों का व्यू यहाँ से कितना अच्छा लग रहा है। और मौसम भी अभी बारिश का हो रहा है। बने रहो वीडियो में, पहुंचने वाले हैं अभी हम, बस थोड़ा दूर रहे हैं। तो गाइस, अभी हम पहुंच चुके हैं शॉप पर जहाँ हम गाड़ी का काम कराएंगे। ये रही शॉप सामने। अभी हम कराएंगे यहाँ पर गाड़ी का काम। बने रहो वीडियो में।
गाइस तो अभी आप देख सकते हो, अभी हम आ चुके थे गाड़ी की अलाइनमेंट करवाने, और इसके बाद जो है गाड़ी की व्हील बैलेंसिंग होगी, और उसके बाद मिलते हैं आपसे। गाइस तो अभी आप देख सकते हो कि टायर पर जो है मशीन लग चुकी है, अभी कंप्यूटर पर से इसकी रीडिंग होगी, तो आप देख ही सकते हो कैसे कैसे होती है इसकी व्हील अलाइनमेंट। तो आप देख सकते हो कि गाड़ी की अलाइनमेंट हो चुकी है, अभी इसकी व्हील बैलेंसिंग होगी, जिसके लिए जो है वो पूरा टायर बाहर निकालना पड़ेगा और मशीन पे लगेगा, जिससे इसकी जो है व्हील बैलेंसिंग होगी और वेट लगेंगे इसमें जिस हिसाब से रिक्वायरमेंट होगी। तो आप देख सकते हो ये जा रहा है हमारा टायर मशीन पे लगने के लिए। गाइस तो अभी सीन ऐसा हो गया था कि गाड़ी में टायर प्रेशर कुछ ज़्यादा ही हो गया था, तो अभी हम उसको परफेक्ट कर रहे हैं जितना होना चाहिए इसमें। तो उसके बाद जो है इसको दूसरी मशीन पे लगाएंगे और इसकी व्हील की बैलेंसिंग होगी। तो आप बने रहो वीडियो में, देखते रहो कैसे होता है काम। गाइस अभी हमने गाड़ी का काम करा लिया है, ओके डन। तो अभी हमें लगी है कुछ भूख बहुत ज़्यादा, खाते हैं और मिलते हैं कल नई वीडियो में। बाय।